विश्व की सबसे बड़ी पक्षी मूर्ति भारत के कर्नाटक राज्य के कोल्लम जिले के चंद्रमंगलम गांव में स्थित है, जो कि विश्व की सबसे बड़ी पौराणिक पक्षी मूर्ति है। पौराणिक ग्रंथ रामायण के रावण और जटायु के बीच युद्ध में वीरगति को प्राप्त हो जाने के पश्चात यहाँ मूर्ति बनाई गई थी, जो मूर्ति 200 फीट लंबी, 150 फीट चौड़ी और 70 फीट ऊंची है, जो विश्व में सबसे बड़ी पक्षी मूर्ति में दर्ज करती है।